नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। तिब्बत भारत की सीमा से सटा चीन का स्वायत्त क्षेत्र है, जहां जमीन और आसमान एक हो जाते हैं। यहां का मौसम, यहां की वादियां, पहाड़, झील और नदियां यहां की खूबसूरती को ऐसे बढ़ाते हैं जैसे किसी कलाकार की कलम से बिखरे सारे रंग यहीं आकर बस गए। यही वजह है कि धरती के स्वर्ग को देखने के लिए दूर दूर से पर्यटक यहां आते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि तिब्बत पहुंचना इतना आसान भी नहीं है, क्योंकि यहां जाने के लिए आप हवाई जहाज का इस्तेमाल नहीं कर सकते। आपको ये जानकर बहुत हैरानी होगी कि तिब्बत के ऊपर से हवाई जहाज का उड़ना ही मना है। जी हाँ, ये बात आपको हैरान कर देगी, लेकिन ये सच है कि इसके एयर स्पेस में दुनिया के किसी देश का हवाई जहाज नहीं घुस सकता, जिसके आसमान में दुनिया का कोई प्लेन नहीं उड़ता। अब सवाल उठता है कि आखिर इसकी वजह क्या है? आखिर क्यों तिब्बत के ऊपर से दुनिया का कोई भी जहाज नहीं गुजरता? क्या इसके पीछे कोई मान्यता है, या कोई अंधविश्वास, या इसकी कोई राजनीतिक वजह है? ऐसे कई सवाल हैं जो आम इंसान को परेशान कर सकते हैं, लेकिन आज हम इस राज से पर्दा हटाएंगे कि आखिर क्यों तिब्बत के ऊपर से कोई प्लेन नहीं गुजरता, क्यों यहाँ कोई हवाई जहाज नहीं आता है, क्यों तिब्बत का आसमान हमेशा प्लेन की गूंज से दूर रहता है। दरअसल तिब्बत के ऊपर से किसी जहाज के नहीं गुजरने की वजह राजनीतिक नहीं बल्कि भौगोलिक है। तिब्बत चीन के दक्षिण पश्चिम भाग में है और ये भारत के साथ पश्चिम में नेपाल, दक्षिण पश्चिम में बर्मा और दक्षिण पूर्व में भूटान के साथ सीमा साझा करता है। तिब्बती पठार दुनिया में सबसे ऊंचा है, जिसकी वजह से दुनिया की छत भी कहा जाता है। यही नहीं, हिमालय की वादियों में बसे तिब्बत का दूसरा नाम हिमालय का घर भी है। तिब्बत के ऊपर से जहाज नहीं गुजरने की सबसे बड़ी वजह इसकी ऊंचाई है। तिब्बती एरिया में एवरेस्ट, कंचनजंगा, माउंट कैलाश, मकालू, चो ओयू जैसी पर्वत श्रृंखलाएं हैं। इन सभी पर्वत श्रृंखलाओं की ऊंचाई 8000 मीटर से ज्यादा है। अब आपको लगेगा कि इससे हवाई जहाज की उड़ान का क्या संबंध? चलिए अब विस्तार से समझते हैं। ये तो हम सब जानते हैं कि हमारे वायुमंडल की 4 परतें हैं। पृथ्वी के सबसे करीब की परत क्षोभ मंडल है, जो जमीनी स्तर से 7 मील ऊपर तक होती है। नियमों के मुताबिक कमर्शियल फ्लाइट्स ज्यादा से ज्यादा 8000 मीटर तक की ही ऊंचाई पर उड़ाया जा सकता है। इससे ऊपर फ्लाइट्स के उड़ने की इजाजत नहीं है। और तिब्बत जहां बसा है, उसकी ऊंचाई तो वैसे ही 8000 मीटर से ज्यादा है। तिब्बती पहाड़ियां वायुमंडल के उस बिंदु पर है जहां एक परत वायुमंडल की दूसरी परत से मिलती है। ज्यादातर विमानों को क्षोभ मंडल की ऊपरी परत में ही उड़ान भरने की सलाह दी जाती है। वायुमंडल की दूसरी परत स्ट्रेटोस्फीयर होती है। इसके निचले एरिया में विमानों को तभी उड़ने की सलाह दी जाती है जब आपके पास ऑक्सीजन की पर्याप्त आपूर्ति हो। जैसे जैसे वायुमंडल की ऊंचाई बढ़ती है, वैसे वैसे हवा पतली होती रहती है। इसका मतलब है कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं, हवा में ऑक्सीजन की मात्रा कम होती जाती है और ऊंचाई में वृद्धि के साथ हवा के दबाव में कमी होती है। ज्यादातर विमानों की क्षमता 20,000 फीट से अधिक उड़ान भरने की होती है, लेकिन ज्यादातर एयरलाइंस में यात्री ऑक्सीजन के केवल 20 मिनट होते हैं और विमानन नियमों के अनुसार यात्रियों की ऑक्सीजन खत्म होने से पहले एक उड़ान को 10,000 फीट तक उतरना चाहिए। तिब्बत में 28,000 से 30,000 फीट की ऊंचाई पर पर्वत श्रृंखलाओं के व्यापक विस्तार के साथ पायलटों के लिए विमानों को 10,000 फीट की ऊंचाई तक नीचे लाना मुश्किल हो जाता है। एक और जरूरी बात यह कि इस क्षेत्र में अगर कोई विमान आता भी है, तो भी यहाँ ऐसा कोई हवाई अड्डा नहीं है जहां इमरजेंसी में विमान को उतारा जा सके। इसीलिए ये कोई रहस्य नहीं है कि तिब्बत के ऊपर से हवाई जहाज क्यों नहीं उड़ते। इसका कारण वैज्ञानिक है, जो ये बताता है कि चाहकर भी इस क्षेत्र में विमान नहीं उड़ाए जा सकते। और आइए अब आपको उन फ्लाइट्स की कहानी सुनाते हैं जिन्होंने उड़ान तो भरी, लेकिन उसके यात्री कभी मिले नहीं। नमस्कार, मैं हूं दिबांजलि मोइत्रा। ये स्टोरी आपको रहस्य, रोमांच और खतरनाक जगहों की सैर कराएगी, क्योंकि आज हम एक ऐसे रहस्य से पर्दा उठाने जा रहे हैं जिसे जानकर आप दंग रह जाएंगे। जी हाँ, अगर मैं आपसे सवाल करूं कि एक प्लेन कितने घंटे में अमेरिका पहुंच सकता है,
भारत के किसी भी एयरपोर्ट से, तो आपका जवाब क्या होगा? 1 दिन, 2 दिन या ज्यादा से ज्यादा 3 दिन। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि एक प्लेन जर्मनी से उड़ता है ब्राजील के लिए, जिसे पहुंचना था 18 घंटे में, लेकिन वही जहाज 35 साल बाद मिलता है, तो आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ इसी तरह के रहस्यों के बारे में, जिसे जानकर आप दंग रह जाएंगे। सैंटियागो फ्लाइट 513, इस एयरप्लेन ने जर्मनी में 1954 में उड़ान भरी और इसे 18 घंटे बाद उतरना था, लेकिन यही प्लेन ब्राजील में मिला और आज हम अपनी स्टोरी में इसी मिस्ट्री को सुलझाने की कोशिश करेंगे। 4 सितंबर 1954 को सैंटियागो 513 में 88 पैसेंजर और 4 क्रू मेंबर के साथ उड़ान भरी, जिसे जर्मनी के दूसरे शहर अगेन वेस्ट जर्मनी जाना था। लेकिन बीच में ही ये जहाज अटलांटिक सागर के ऊपर कहीं गायब हो गया। जैसे ही ये जहाज गायब हुआ, जर्मनी में हड़कंप मच गया और इस रहस्य से पर्दा उठाने के लिए एक कमेटी का गठन किया गया। लेकिन कमेटी कुछ हासिल नहीं कर पाई और 12 अक्टूबर 1989 को अचानक बिना किसी एयर ट्रैफिक के संपर्क किए बिना सैंटियागो फ्लाइट को पोर्टो एलेग्रे एयरपोर्ट के रडार पर घूमते हुए पाया गया। इसी एयरपोर्ट के रनवे पर सफलतापूर्वक लैंड किया। उसके बाद इस प्लेन को देखते ही हड़कंप मच गया और जब एयरपोर्ट की अथॉरिटी ने पूरी पुलिस सुरक्षा के साथ जांच शुरू की तो वो दंग रह गई, क्योंकि डरते डरते जब सुरक्षा कर्मियों ने प्लेन का दरवाजा खोला तो देखा कि अंदर कंकाल है। हैरत की बात यह थी कि सभी यात्रियों के सीट बेल्ट बंधे हुए थे, जिसे देखकर लोग दंग रह गए। प्रत्यक्षदर्शियों की माने तो कैप्टन की बॉडी ड्राइवर सीट पर ही थी और उनके हाथ कंट्रोलर पर ही थे और इंजन काम कर रहा था। डॉक्टर कैल्सो एटोलो एक स्पेस रिसर्चर है। उनकी माने तो वार्महोल्स इस दुनिया में जिंदा है और सैंटियागो फ्लाइट 513 ऐसे ही किसी वार्महोल का शिकार हो गया हो। सरकार को ये बात नहीं छुपानी चाहिए, लेकिन सरकार ने ये बात छुपाई। लेकिन उस वक्त के अखबारों की ये सुर्खियां बनी। अब आते हैं दूसरे रहस्यमयी घटना पर। बात है 5 दिसंबर 1945 की। फ्लाइट 19 अपने नेवल स्टेशन से उड़ान भरी और प्लेन एक ट्रेनिंग अभ्यास पर था, जिसे उस वक्त नेविगेशन प्रॉब्लम का नाम दिया गया। इन जहाजों का काम था बमबारी करके वापस आना और इस ऑपरेशन में 14 ट्रेनी पायलट भाग ले रहे थे। इस पूरे अभियान के लीडर चार्ल्स ट्रेलर थे। ट्रेनिंग समय और अपनी योजना के हिसाब से सही जा रहा था, लेकिन इसी ट्रेनिंग के दौरान कुछ अजीब घटना घटी। वो घटना थी इस प्लेन के गायब होने की। जी हाँ, बरमुडा ट्रायंगल से जहाज गायब हो गया। जैसे ही ये घटना घटी और एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने अपने मातहत अधिकारियों को इसकी सूचना दी, हड़कंप मच गया और जहाज की खोज में एक टीम को भेजा गया और तलाश शुरू हुई। लेकिन फ्लाइट 19 कहां गायब हो गई, किधर चली गई, इसके रहस्य का पता नहीं चला। फ्लाइट टाइगर लाइन 739 ये एक लोकेट L1049 प्रॉप लाइनर है। 1962 में इस प्लेन ने कैलिफोर्निया से वियतनाम के लिए उड़ान भरी। इस प्लेन में कुल 100 से ज्यादा सैनिक सवार थे। इसका ख्याल मिलिट्री बेस अधिकारी कर रहे थे। इस प्लेन को पहले ही बता दिया गया था कि इसको 4 जगह उतरना है और तेल भरना है। मतलब ये कि इस मिलिट्री जहाज को 4 जगह उतरना था। होनोलुलु, वेक आइलैंड और क्लार्क एयरबेस पर ईंधन लेना था। फ्लाइट अपने पहले टारगेट गुआन पहुंचने के बाद फिर उसने उड़ान भरी, लेकिन होनोलुलु और क्लार्क एयरबेस पर पहुंचने में देरी हो गई। गुआन से उड़ान भरने के बाद फ्लाइट से संपर्क करने में दिक्कत आने लगी और जैसे ही संपर्क टूटा, अमेरिका से लेकर गुआन तक हड़कंप मच गया। इस घटना के बाद एयरक्राफ्ट के बारे में कुछ पता नहीं चल पाया और ना ही ये पता चल पाया कि जहाज कहां है और उसका मलबा कहां है। ना ही उसके बाद इस जहाज को कभी देखा गया। जापान एयरलाइंस 1628 17 नवंबर 1986 की बात है। जापान का एक जहाज फ्रांस की राजधानी पेरिस से उड़ान भरकर जापान की राजधानी टोक्यो के लिए चला और सब कुछ सामान्य चल रहा था। लेकिन जैसे ही जहाज 35,000 फुट ऊपर पहुंची तो जहाज के कप्तान को एहसास हुआ कि प्लेन के अगल बगल 2 प्लेन चल रही हैं। जैसे ही कुछ दूर और आगे बढ़े तो उनके सामने कुछ अजीब चीजें आने लगी और वो इतनी गर्म थी कि प्लेन में बैठे सारे लोग उस गर्मी को महसूस करने लगे। लेकिन इस परेशानी का सबब किसी को समझ में नहीं आ रहा था। इसी के साथ ही प्लेन गायब हो गया। लेकिन इस जहाज के साथ एक सुखद घटना घटी। जापान एयरलाइंस ने एनकोरेज में लैंड किया और FAA की मीटिंग के बाद इस पूरे कांड को सीक्रेट रखा गया।
फिर इसका जिक्र जापान सरकार ने नहीं किया, लेकिन जो लोग प्लेन में मौजूद थे उनको वार्निंग तो दी गई कि आप इस रहस्य के बारे में किसी से चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन आप किसी की जुबान पर लगाम नहीं लगा सकते। इसी के कारण जापान के लापता प्लेन का रहस्य खुल गया। वैरिक फ्लाइट्स 967। वैरिक फ्लाइट्स 967 ये एक इंटरनेशनल कार्गो फ्लाइट थी। 30 जनवरी 1979 को नरीता इंटरनेशनल एयरपोर्ट से उड़ान भरने के बाद ब्राजील की राजधानी रियो डी जेनेरियो में लैंड करना था, लेकिन बीच रास्ते में ही ये प्लेन कहां गायब हो गया किसी को पता नहीं चला। जांच में यह भी पता नहीं चला कि इस जहाज के साथ क्या हुआ और ना ही बोइंग 307 और ना ही इसके क्रू मेंबर्स का पता लगा। अंगोला 727। 25 मई 2003 को बोइंग 727 को क्वाट्रो डी फेरेरो एयरपोर्ट से अंगोला की राजधानी पर उतरना था, लेकिन ये बीच में ही कहीं गायब हो गया और इसे खोजने का जिम्मा दुनिया की टॉप एजेंसी FBI और CIA को दिया गया, लेकिन ये दोनों एजेंसियां लापता विमान का पता नहीं लगा सकी। कहा जाता है कि ये विमान बिना किसी लोकेशन के अटलांटिक महासागर में कहीं गायब हो गया। BSAA स्टार एरियल। आप और हम सभी लोग जानते हैं कि दुर्घटना एक्सीडेंटल होती है। BSAA स्टार एरियल का गायब होना अपने आप में एक बड़ा रहस्य है। कहा जाता है कि ये प्लेन भी बिना किसी सूचना के गायब हो गया। इस प्लेन ने पिंडले एयरफोर्स बेस से उड़ान भरी, जिसे जमाइका के किंगस्टन एयरपोर्ट उतरना था, लेकिन उड़ान भरने के कुछ ही देर बाद इसका संपर्क ATC से टूट गया। कहा जाता है कि ये प्लेन भी अटलांटिक महासागर में समा गया। कई रिसर्च करने वाले वैज्ञानिकों का कहना है कि इस प्लेन के गायब होने की असली वजह बर्मुडा ट्रायंगल है। तो अब आप समझ चुके होंगे कि आखिर ये प्लेन कैसे गायब हुए और कहां गायब हुए, और जांच होती रही लेकिन कुछ हासिल नहीं हुआ।